अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। और मेरा नाम बशारत है और मेरे पास है लिनोवो का योगा 500। ये इसका डिस्प्ले नहीं आ रहा। चले मैं आपको लगा के दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये इसकी पावर मैंने लगा दी। ये इसका चार्जर लगा हुआ है। तो यहाँ पे इसकी लाइट होती है, ये लाइट ऑन होती है यहाँ पे। देखिए इसकी लाइट नहीं ऑन हो रही है, ठीक है। तो ये अभी डेड है। तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, चले देखते हैं। चार्जर को उतार देते हैं। इसके ये पेज है यहाँ पे, पहला पेज यहाँ पे है, पेज ओपन करेंगे। दूसरा पेज यहाँ पे है। ये दो पेज निकाल लिए मैंने। तीसरा पेज, ये यहाँ पे एक और पेज है मिड में, और यहाँ पे भी एक है, वो ऑलरेडी निकला हुआ है। यहाँ से भी एक पेज है, वो भी निकाल लिया मैंने ऑलरेडी। यहाँ पे एक पेज है, ये देखिएगा। यहाँ पे भी एक पेज है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, ये भी निकाल लिया ऑलरेडी मैंने। यहाँ पे देखिएगा, और ये लास्ट है। पेज सभी जो है मैं रख लेता हूँ पास। ये लिनोवो का लैपटॉप है, इसकी बैटरी का शायद मसला हुआ है। चलें देखते हैं, इसको ओपन करने लगाऊं। ये कार्ड है, एक कार्ड होता है, हार्ड कार्ड है ये थोड़ा सा, तो इसके थ्रू मैं ओपन करने की कोशिश करता हूँ इसको। मैं भी पहली बार ओपन कर रहा हूँ, शायद आप समझ रहे होंगे मैं प्रोफेशनल हूँ। मेरा नाम बशारत है और मैं एक आईटी पर्सन हूँ। तो मैं ये फर्स्ट टाइम खोल रहा हूँ, देखिएगा। तो बिस्मिल्लाह करते हैं, देखते हैं क्या मसला है इसको। इसकी बैटरी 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 की स्टिप कहाँ पे है? आई थिंक ये है इसकी बैटरी की स्टिप। ये इसकी हार्ड डिस्क है, या ये बैटरी की स्टिप हो सकती है। मेरे ख्याल से ये नहीं है, ये हो सकती है। चलो इसको ओपन करके देखता हूँ मैं। आई थिंक ये है, एक ये पेच है, सॉरी ये पेच है। अच्छा, तो इसको निकालते हैं अब। ये इसकी बैटरी निकाल दी मैंने। चलिए अभी इसको ऑन करके देखते हैं। बिस्मिल्लाह करके ऑन करते हैं इसको। बैटरी को साइड पे रखता हूँ मैं। सॉरी, ये स्पीकर है इसका।
तो इसका चार्जर कहाँ गया? ये इसका चार्जर था। और देखते हैं अभी करंट आया है या नहीं आया। बिस्मिल्लाह। शायद अभी करंट का इशू जो है ये ऑन हो गया। ये देखें, ये देखिएगा ऑन हो गया। पहले ऑन नहीं हो रहा था। ये है Lenovo Yoga 500 लैपटॉप है। ये मैंने रिपेयर किया है और मैंने ख़ुद से रिपेयर किया है, ठीक है, किसी की हेल्प नहीं ली मैंने। तो मैं एक IT पर्सन हूँ, तो मैं ये कर सकता हूँ। और ऑलरेडी मैंने काफ़ी लैपटॉप्स किए हैं। इस तरह से आप भी जो है वो लैपटॉप कर सकते हैं। अब बैटरी दोबारा लगाऊंगा, इंशाल्लाह ये चल पड़ेगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।